अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मैं हाँ वाजिद अली। तुसा देखते पे हो मेरा यूट्यूब चैनल वाजिद अली गोट फार्म। आज तुहाडे वास्ते असीं घेंदे आए हैं दो चिट्टे टैडी माशाल्लाह, दो ही छिगे टैडी हैं। ठीक है, शानदार पलइए। जै भाई को चाहिए वो मेरे चैनल ते विजिट करे, चैनल को सब्सक्राइब करे। तो माशाल्लाह चीज़ां चेक करो, तुहाडे सामने हैं। लाजवाब चीज़ें हैं, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी लाजवाब चीज़ां माशाल्लाह। जै भाई को चाहिए वो रब्ता करे। माशाल्लाह क्या चीज़ें माशाल्लाह। जै भाई को चाहिए वो मेरे चैनल ते सब्सक्राइब करे, मेरे चैनल को विजिट करे, मेरे चैनल को वाजिद अली गोट फार्म को माशाल्लाह मुनासिब रेट ते दिते वैसन। शानदार चीज़ें माशाल्लाह। चेक करो, चिट्टे टैडी नुकरे टैडी दोई